क्या आप जानते हैं 1 किलोमीटर चलने में इलेक्ट्रिक ट्रेन कितनी बिजली खाती है? इंडियन रेलवे को इलेक्ट्रिक ट्रेन और डीजल इंजन ट्रेनों में से कौन सी महंगी पड़ती है, चलिए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इलेक्ट्रिक ट्रेन को 1 किलोमीटर तक चलाने में 20 यूनिट का खर्च आता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अजमेर रेलवे मंडल में चलने वाली इलेक्ट्रिक ट्रेनें 20 यूनिट में 1 किलोमीटर का सफर तय करती है। बात करें ट्रेन के बिजली के बिल की, तो रेलवे प्रति यूनिट बिजली के 6.50 रूपए का भुगतान करता है। ऐसे में अगर 1 किलोमीटर चलने में 20 यूनिट खर्च होती है तो कुल 130 रूपए का खर्च आता है। वहीं डीजल इंजन से ट्रेन चलाने में 3 से 4 लीटर तक डीजल खर्च होता है, जिसका खर्च 350 से 400 रूपए तक आता है। ऐसे